वहीं छत्तीसगढ़ से इतर मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में भी भारी बारिश के बीच तिरंगा यात्रा निकाली जा रही है और इस तिरंगा यात्रा में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव, उनके साथ बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष हेमंत खंडेलवाल समेत जनप्रतिनिधि और बड़ी संख्या में शहरवासी शामिल हुए हैं। खास बात यह है कि तेज बारिश के बावजूद बच्चों का उत्साह कम नहीं हुआ। शहर के अलग अलग इलाकों से पहुंचे बच्चे हाथों में तिरंगा लेकर भारत माता की जय के नारे लगाते हुए यात्रा में शामिल हुए। तेज बारिश को देखते हुए मुख्यमंत्री ने यात्रा का रूट भी छोटा कर दिया। पहले यात्रा टीटी नगर स्टेडियम से न्यू मार्केट रोशनपुरा चौराहे होते हुए वापस टीटी नगर आने वाली थी। अब न्यू मार्केट के नानके पेट्रोल पंप चौराहे से पहले ही यात्रा को वापस टीटी नगर की ओर मोड़ दिया गया ताकि बारिश के बीच बच्चों को परेशानी ना हो। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव यात्रा में बुलेट से पहुंचे और हाथ में तिरंगा लेकर शामिल हुए। उन्होंने कहा कि बारिश के बीच इंद्र देवता भी देश के वीरों का स्वागत कर रहे हैं। उन्होंने भारत माता की जय के नारों के साथ तिरंगा यात्रा शुरू करने की घोषणा की।